अगर मैं ऐसे हाथ फैला के भी दिखाऊं तो मेरे ऐसे 3 बंदे लगेंगे तब जाके पूरा आएगा। ये लेंथ में बहुत बड़ा है बट हाइट में बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, मेरी हाइट के ऑलमोस्ट बराबर है। बट ये भी इसका सबसे टॉप वाला पॉइंट, क्योंकि आप इमेजिन करोगे ट्रक्स होते हैं ना काफी ऊंचे से होते हैं, फॉर्च्यूनर भी है, ऊंचा नहीं है बहुत ज्यादा, मतलब नीचे सही है। तो भाई फाइनली टाइम आ चुका है, आप गाड़ी के अंदर चल लेते हैं बटन दबा के। पर थोड़ी देर एक्साइटमेंट तो हो रही है। सबसे पहले मैं पीछे आपको दिखाता हूँ। डोर अगर आप देखोगे भाई पूरे स्टेनलेस स्टील के, यहाँ पे थोड़ा बहुत फ्रेम लगा रखा है, साइड में थोड़ी सी लाइट्स है, यहाँ पे अंदर ना बटन ही है, जैसे विंडो का बटन होता है ना वैसे ही एक बटन है गेट खोलने के लिए एंड ये ऊपर नीचे करने के लिए।